अकरा ऑगस्ट दोन हजार पंचवीस अमरावती मध्यवर्तीय कारागृहात राखी पौर्णिमानिमित्त एक विशेष व भावपूर्ण कार्यक्रमाचे आयोजन करण्यात आले कारागृहाच्या भव्य प्रांगणात पार पडलेल्या या कार्यक्रमास कैदी अधिकारी कर्मचारी तसेच विविध मान्यवर यांची उपस्थिती लाभली कार्यक्रमाचे अध्यक्षस्थान नानकराम निबनाणी यांनी भूषविले तसेच श्री श्री एकशे आठ शक्ती महाराज मनोज छाबडा आणि इतर मान्यवरांनी आपली उपस्थिती नोंदवून या कार्यक्रमाचे महत्व अधिक वृद्धिंगत केले महिला वर्गाचाही या कार्यक्रमात सक्रिय सहभाग होता विशेष क्षणी कारागृहाच्या अधीक्षिका श्रीमती चिंतामणी मॅडम यांनी नानकराम नेबनाणी आणि श्री श्री एकशे आठ शक्ती महाराज यांना राखी बांधून बंधुत्वाचा अन्य स्नेहाचा संदेश दिला यावेळी उपस्थितांनी टाळ्यांच्या गजरात या क्षणाचे स्वागत केले कार्यक्रमात कैद्यांसाठी राखी बांधण्याचा कार्यक्रम झाला भगिनींनी कायद्यांना राखी बांधून त्यांना समाजात पुन्हा सन्मानाने जगण्यासाठी प्रोत्साहन दिले राखींच्या धाग्यांची नाती विश्वास आणि मानवी मूल्य यांचे बंद अधिक मजबूत हा प्रयत्न झाला अध्यक्ष व मान्यवरांनी आपल्या मनोगतात राखी सण केवळ एक परंपरा नसून बंधुभाव विश्वास आणि जपण्यासाठी नाती, नाती यांचा उत्सव आहे कारागृहातील कैद्यांमध्ये हा सण आनंद आणि सकारात्मकतेचा संदेश देईल असे विचार मांडले आज श्री महाकाली माताजी की मेहरवानी उनकी प्रेरणा से हम हर साल रक्षाबंधन का कार्यक्रम हम हम हमारे अमरावती शहर के सेंटर जेल में करते हैं और पहली बात तो मैं मोदी विचार मंच और संत बौद्धिक मंच के तरफ से भी हम ये कार्यक्रम कर रहे हैं और इसके जो चीफ बोलते चीफ गेस्ट एकदम उनके हस्ते हमारे जानी मानी हस्ती शिंदे गट के महान बड़े से बड़े नेता नानक भाई नेबनानी और उनको चीफ गेस्ट बनाए हुए हैं और दूसरे नंबर पे हमारे महेश भाई छाबड़ा है सूरज जी घारू है महिलाओं में दर्शना जैन प्रीति प्रीति जी मिश्रा है और सारिका तिवारी सारिका मिश्रा और सभी अन्य गण्य मानसे सब हमारे साहिल भाई भी यहाँ पे है अमर भाई भी यहाँ पे है और हमारे सभी भक्तों लोग यहाँ पे खड़े हैं इनके नेतृत्व में मैं और हमारी मेन मैं जेलर मैडम कीर्ति सुपरिटेंडेंट जेलर मैडम कीर्ति मैडम चिंतामणि मैडम को मैं और पूरा हमारे सेंटर जेल के सभी अधिकारी को पदाधिकारी को मैं श्री महाकाली माता शक्तिप्री प्रतिष्ठान की ओर से क्रांति दल की ओर से मोदी विचार मंच की ओर से बौद्धिक संत विचार मंच की ओर से भी मैं यहाँ पे हार्दिक हार्दिक और शुभकामनाएं देता हूँ और हम लोग आज ये कार्यक्रम जो कर रहे हैं सेंट्रल जेल में हमारे जितनी भी कैदी भाई लोग हैं इनको हमारे साथ में हमारी माताएं बहनें हमारे सभी भक्त लोग आए हैं तो माताएं बहनों के हस्ते हमारे कैदियों को भी हम लोग इनको ये रक्षा रक्षाबंधन का कार्यक्रम लो ये लोग बांध रहे हैं ये महाकाली शक्तिपीठ और मोदी विचार मंच की तरफ से और मैं इसी के तौर पे मैं हमारे देश के पंत प्रधान नरेंद्र मोदी जी को मैं अमित शाह जी को जेपी नड्डा जी को मैं बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन करता हूँ और मैं उन्नीस तारीख को हमारे जानी मानी हस्ति हमारे साथ में रहने वाले हैं मुंबई वहाँ पे हम दिल्ली में दिल्ली जाने वाले हैं दिल्ली में बहुत बड़ा बम फूटने वाला है वो बम अभी नहीं फोड़ेंगे हम लोग हमारे जानी मानी हस्ती जो है ये साथ में है हम बम उधर वायरल कर देंगे और वहाँ पे बहुत बड़ा अन्याय हो रहा है एक जगह पे अन्याय के लिए भी मैं जा रहा हूँ और वहाँ पे हम लोगों के साथ में हमको क्या पद मिल रहा है हमको क्या मिल रहा है पुरस्कार हमारे गढ़ सिंधेगढ़ नेता के नानक भाई नेपनानी जी को और हमारे को वो बम हम वहीं से डायरेक्ट वायरल करेंगे और कुछ अमरावती शहर अकोला शहर नागपुर शहर वाशिम शहर वहाँ पे भी इन लोगों को माता महाकाली के आशीर्वाद से बहुत बड़े पुरस्कार इनको मिलने जा रहा है उसके लिए उसके लिए मैं हमारे जानी मानी अस्थि दिल्ली शहर के रामदास जी आठौले के दोनों केंद्रीय मंत्री सरकार में मोदी विचार मंच के तरफ से महाकाली शक्तिपीठ प्रतिष्ठान की ओर से क्रांति दल के ओर से शिंदे शिंदेगढ़ नेता नेता जो है हमारे नानक में नेबनानी उनके परिवार की ओर से महेश जी छापड़ा हमारे सभी माता बहनों जितनी भी लोग यहाँ पे खड़े इनके तरफ से मैं बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन करता हूँ संपूर्ण कार्यक्रम कारागृहत प्रशासना नियम व शिस्तों पालना पार पड़ला कारागृहात परिसरात सुरक्षा स्वच्छता आणि अनुशासनाचे उत्तम पालन झाले कार्यक्रमाचे यशस्वी आयोजन करण्यासाठी कारागृहातील सर्व अधिकारी कर्मचारी स्वयंसेवक आणि उपस्थित भगिनींचा मोठा वाटा होता शेवटी सर्वांनी एकमेकांना शुभेच्छा देत कार्यक्रमाची सांगता करण्यात आली